तो हेलो गजर, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। तो गजर, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से जो आप अपने घर पे एक टूटे हुए हेडफोन जैक को सही कर सकते हैं। तो चलिए गजर, अभी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। गजर, अभी आपने देखा कि किस तरीके से जो हमारा हेडफोन जैक है वो सही हो चुका है। एंड गजर, अभी बारी है इसके साउंड क्वालिटी की टेस्टिंग की। तो देखते हैं कि किस तरीके से जो हमारा हेडफोन जैक है वो वर्क कर रहा है एंड उसकी किस तरीके की जो साउंड क्वालिटी है वो आ रही है। तो गजर, अभी आपने देखा कि किस तरीके से जो हमारा हेडफोन जैक है वो वर्क कर रहा था। एंड गजर, आप भी इस तरीके से अपने हेडफोन जैक को सही कर सकते हैं। एंड गजर, आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी।
एंड वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब एंड भाई उस घंटी वाले बटन को भी यार और पे सेट जरूर से कर दीजिएगा। तो गाइस यार अभी मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ, किसी नई वीडियो के साथ, किसी नई ट्रिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।